बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जहर या पॉइजन का वर्ड सुनकर आपके जहन में फौरन सांप आता होगा, लेकिन दुनिया में चंद परिंदे ऐसे भी हैं जो इंतहाई जहरीले हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही खतरनाक परिंदों के बारे में बताऊंगा। सब्सक्राइब करें फैक्ट स्टूडियो को और साथ में खड़े बेल आइकन को भी जरूर दबा दें, ताकि जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस हैं उनकी अपडेट आप तक बर वक्त पहुंच सके। नंबर 6, श्री काथरश। दोस्तों, जब आप इस परिंदे को देखेंगे तो आपको ये एक मासूम सा और खूबसूरत सा परिंदा दिखाई देगा। ये अक्सर सिंगिंग करते हुए भी सुनाई देता है, लेकिन इस बर्ड की क्यूटनेस से आप हरगिज धोखा ना खाइएगा, क्योंकि ये दुनिया के सिर्फ चंद बर्ड में से एक है जो पॉइजन रिलीज करते हैं। ये ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और न्यू गिनी के जंगलों में देखने को मिलते हैं। ये परिंदा जो डाइट लेता है, जो कीड़े मकोड़े खाता है, इससे ये पॉइजन अपने स्टोमक में बनाता है। दुनिया के सबसे जहरीले जानवरों में डॉट फ्रॉग आता है। इस परिंदे का और डॉट फ्रॉग का पॉइजन एक जैसा होता है। इस परिंदे को खाना तो दूर की बात, अगर इसको टच भी किया जाए तो इसकी बॉडी इससे निकलने वाले जहर से इंसान की हालत गैर हो जाती है। जिस तरह हर चमकती चीज सोना नहीं होती, इस तरह हर वो चीज जो क्यूट नजर आती है सेफ नहीं होती। नंबर 5, ब्लू कैप इफ्रीटा। दोस्तों, ये जो बर्ड आप देख रहे हैं ये न्यू गिनी के फॉरेस्ट में पाया जाता है। ये दुनिया के खतरनाक परिंदों में से एक है। इसकी सबसे खतरनाक बात यह है कि इस परिंदे की स्किन में पॉइजन होता है। सिर्फ इसको टच करने से बेट्राकोडॉक्सिन नामी पॉइजन इंसान को ट्रांसफर हो जाता है। ये जो आप इंसेक्ट देख रहे हैं, ये परिंदा इसको खाता है, जिसकी वजह से इसकी स्किन में पॉइजन जनरेट होता है। न्यू गिनी के लोग इस परिंदे को नानी सानी के नाम से पुकारते हैं। इसकी पहचान ये है कि इसके सर के ऊपर ब्लू और कुछ ब्लैक कलर के पैचेस बने होते हैं। नंबर 5, कॉटनिक्स कोयल। दोस्तों, आपने कोयल तो जरूर देखी होगी। ये एक छोटा सा और मासूम सा परिंदा है। लोग कोयल का शिकार करके इन्हें खाते भी हैं, लेकिन ये जो कोयल आप देख रहे हैं इसको कॉटनिक्स कोयल बोलते हैं। ये इंतहाई जहरीली कोयल है। ये कोयल हेलमोग नामी प्लांट ईट कर, ये प्लांट इंसानों के लिए पॉइजन है, लेकिन इसको ईट करने से इस कोयल को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जब इन प्लांट्स को ईट करती है तो इनकी बॉडी में इस प्लांट की वजह से टॉक्सिक क्रिएट होता है। अगर इस कोयल को टच करने से कोई खतरा नहीं, लेकिन अगर इस कोयल को आम कोयल समझ कर खाया जाए तो इससे इंसान की मौत भी हो सकती है। ये कोयल यूरोप, अफ्रीका और एशिया में पाई जाती है। नंबर 3, पिठोई। दोस्तों, ये बर्ड आप देख रहे हैं ये न्यू गिनी के फॉरेस्ट में पाया जाता है। ये एक ब्राइटली कलर बर्ड होता है। न्यू गिनी के लोग सदियों से इस बर्ड के खतरनाक हैबिट्स का शिकार हैं और इनसे बचने की कोशिश करते हैं। ये बर्ड पावरफुल न्यूट्रोटॉक्सिक अल्कलॉइड अपनी स्किन में बनाते हैं। ये टॉक्सिक इनकी बॉडी में नेचुरली नहीं बनता, बल्कि जो कीड़े मकोड़े खाते हैं इनकी डाइट की वजह से ये पॉइजन क्रिएट होता है। क्योंकि इनकी स्किन में ही पॉइजन होता है, इसलिए इनको टच करना भी एक्सट्रीमली डेंजरस होता है। पिठोई अपने पॉइजन को अपने डिफेंस के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। कोई बड़ा परिंदा या कोई सांप इन पर अटैक करे तो ये इस पर थूकते हैं और इनकी थूक में जहर शामिल होता है। नंबर 2, स्पर विंग गूज। दोस्तों, ये जो बर्ड आप देख रहे हैं ये अफ्रीका का सबसे बड़ा वाटर फ्लो बर्ड है। इसके बड़े बड़े पर होते हैं, इनके विंग्स पर स्पर्स होते हैं और ये पॉइजन होते हैं। ये ऐसा कीड़ा खाते हैं जिसकी वजह से पॉइजन रिलीज करते हैं। ये बर्ड ब्लिस्टर बीटल्स नामी इस कीड़े को ईट करते हैं। ये कीड़ा कैथारिन टॉक्सिक कंटेन करता है। 10 मिलीग्राम इस टॉक्सिक से इंसान की डेथ हो जाती है और ये बर्ड इस इंसेक्ट को पूरा का पूरा खा जाता है। तो फिर आप खुद सोचिए ये बर्ड कितना पॉइजन अपने स्टोमक में बनाता होगा। ये बर्ड बहुत ज्यादा सोशल होते हैं और गैदरिंग में अक्सर ये देखने को मिलते हैं। ये एक थूक से इंसान को सेकंड्स में मौत के घाट उतार सकते हैं। नंबर 1, हुडिड पिठोई। दोस्तों, पिठोई बर्ड्स की बहुत सी इकसाम होती हैं और ये सभी के सब पॉइजनस बर्ड होते हैं। अगर कहा जाए कि पिठोई बर्ड्स में सबसे पॉइजनस बर्ड कौन सा है तो वो हुडिड पिठोई है। ये अर्थ में पाया जाने वाला सबसे जहरीला परिंदा है। इसको सॉन्ग बर्ड भी बोला जाता है। इसके जो प्लम्स का कलर होता है वो ज्यादातर ब्लैक और ऑरेंज कलर का होता है। इनकी स्किन में होमोबेट्राटॉक्सिन पाया जाता है। इसकी स्किन को सिर्फ छूने से इंसान की तबीयत नासाज हो जाती है। मोस्टली ये बर्ड ऐसी खुराक खाता है जिससे ये टॉक्सिक बनता है और इनकी बॉडी में ये टॉक्सिक खुद ब खुद जनरेट नहीं होता। तो बस आज के लिए इतने ही। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराबर मेहरबानी सब्सक्राइब जरूर करें।